हाय एंड वेलकम बैक, दिस इज वसीम। और फ्रेंड्स, मुझसे जो है स्टूडेंट्स ने कहा और काफी सारे लोगों ने कहा कि सर हमें प्रॉब्लम होती है, कुछ ऐसा वो बताएं कि हम जो वर्ड बोलते हैं तो बोलने में जो है वो साउंड वो नहीं आता है, तो कुछ साउंड्स वगैरह यानी फोनिक्स वगैरह की वीडियोस आप बनाएं और हमारे साथ शेयर करें। तो फ्रेंड्स देखें, एक चीज है कि साउंड जो है वेरी इंपॉर्टेंट होता है बोलने के लिए। फर्स्ट करें कि कोई जो है एग्जाम्पल के तौर पे कोई सिंगिंग करना चाहता है तो सिंगिंग के लिए वो क्या करता है कि पहले सुनता है, सुन के फिर दोबारा सुनता है, सुनने के बाद उसकी प्रैक्टिस करता है, प्रैक्टिस करता रहता है। तो एक चीज याद रखें कि एक्सेंट बनाने के लिए जो है फोनिक्स की बार बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब आपका साउंड जो है एक दो दिन में ही, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आप मुस्तकिल मिजाज रहेंगे। तो आई होप सो दैट यू वुड मेक योर एक्सेंट राइट। तो आज के जो मैंने फोनिक्स में जो रखे हैं वो कौन से रखे हैं? TION साउंड यानी शन, क्या शन, और SION दोनों सेम साउंड देते हैं, शन, क्या देते हैं? शन। तो फ्रेंड्स आ जाएं लेसन की तरफ और इसकी ज्यादा प्रैक्टिस करिएगा, ताकि क्योंकि होता क्या है कि आप और जो लोग मैंने सुना कि वो ज्यादातर बोलते हैं वो बेसिकली एक्सेंट नहीं बोलते हैं, वो क्या करते हैं कि वो जो है एक्सेंट के बजाय इमिटेशन कर रहे होते हैं। इमिटेशन कहते हैं नकल। तो नकल और रियल एक्सेंट जो नेचुरल एक्सेंट है, अगर आप चाहते हैं कि एक नेटिव टॉकर बन जाए, नेटिव टॉकर की तरह आप जो है आपका एक्सेंट हो जाए राइट, तो उसके लिए आपके फोनिक्स का अच्छा होना, फोनेटिक्स का अच्छा होना ज्यादा इंपॉर्टेंट और जरूरी है। और उम्मीद करता हूं कि ये लेसन आपको पसंद आएगा। तो आ जाए लेसन की तरफ। फर्स्ट वर्ड देखें, अटेंशन। मैं 2 से 3 बार रिकॉल करूंगा, वर्ड को दोहराऊंगा, तो आप क्या करें कि उसके फर्स्ट टाइम सुने और सेकंड और थर्ड टाइम में आप मेरे साथ जो है उसको पढ़ें, ताकि आप उसको सही प्रोनाउंस करें, ताकि आप अगर गलत प्रोनाउंस करेंगे तो गलत होगा। अटेंशन, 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 एडिशन, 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 not addition, addition, attention, attention please, this is the wrong right. Affection, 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 not affection, infection, कुछ लोग कह रहे हैं infection, that is wrong. इधर आ जाए, foundation, foundation, foundation. Next word आ जाए friends, education, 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 yes. So not education or education, right? Next word आ जाए friends, nation, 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 very good, nation, not nation, nation. Next word आ जाए, action, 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 very good. Next word आ जाए friends, person, Persian, Persian. Next word आ जाए friends, station, station, station. Very good. Next word आ जाए friends, section, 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 not section, suction. This is the wrong sound. And next word आ जाए friends, relation, relation, relation. That's good, not relation, relation, हमारे दरमियान बहुत अच्छा रिलेशन है राइट। नेक्स्ट वर्ड आ जाए फ्रेंड्स, एग्जामिनेशन, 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 नॉट एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन, दैट वुड बी द रॉन्ग। अब आ जाए फ्रेंड्स, SION, शन, क्या है? शन, शन। आ जाए वर्ड एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन। नेक्स्ट वर्ड आ जाए मिशन, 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 वेरी गुड। नेक्स्ट वर्ड आ जाए मेंशन, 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 कोई हवेली या बड़ा जो घर होता है, मेंशन। अच्छा, नेक्स्ट वर्ड आ जाए इंप्रेशन, इंप्रेशन, इंप्रेशन। नेक्स्ट वर्ड आ जाए फ्रेंड्स, पैशन, पैशन, पैशन। That's great.
तो उम्मीद करता हूं आज का लेसन आपको पसंद आया होगा फ्रेंड्स, और इसकी बार बार प्रैक्टिस करें ताकि आप जो हैं लाइक नेटिव टॉकर, अगर नेटिव टॉकर की तरह आप अपनी एक्सेंट को बनाना चाहते हैं तो इसकी बार बार प्रैक्टिस करें। और एक लेसन, and don't forget to subscribe my channel and press the bell icon. Take care of yourself. See you next time. Bye bye.